एक समय की बात है। एक छोटे से गांव में एक चिड़िया और एक बिल्ली रहती थी। गांव के बच्चे अक्सर बिल्ली से डरते थे क्योंकि वह बहुत तेज और शिकार करने वाली थी, लेकिन चिड़िया उससे अलग थी। एक दिन चिड़िया ने बिल्ली को देखा और वह उसके पास गई। चिड़िया ने कहा, तुम हमेशा अकेली क्यों रहती हो? क्या तुम दोस्त नहीं बनाना चाहोगी? बिल्ली हैरान होकर बोली, मैं एक बिल्ली हूँ, मुझसे तो सब डरते हैं। चिड़िया मुस्कुराती हुई बोली, डर से दोस्ती नहीं बनती, लेकिन समझ और सच्चे दिल से हो सकती है। इस बात को समझते हुए बिल्ली ने चिड़िया से दोस्ती करने का निर्णय लिया। दोनों ने समय बिताना शुरू किया और एक दूसरे की मदद करने लगे। जब भी बिल्ली को भूख लगती, चिड़िया उसे कुछ फल ला कर देती। जब चिड़िया को ऊंचा उड़ने में डर लगता, तब बिल्ली उसे भरोसा दिलाती और उसे समझाती कि डर से आगे बढ़ने में ही सच्ची ताकत है। फिर एक दिन गांव में अचानक तेज हवा चलने लगी और कई घरों की छतें उड़ने लगी। चिड़िया के लिए यह बहुत मुश्किल हो गया, लेकिन बिल्ली ने चिड़िया को अपनी पीठ पर बैठा लिया और उसे सुरक्षित स्थान पर ले गई। अब दोनों अच्छे दोस्त बन चुके थे और गांव के लोग कहते थे, जब दो अलग अलग प्रजातियां सच्ची दोस्ती करती हैं, तो कोई भी मुश्किल बड़ी नहीं होती है। सीख, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि सच्ची दोस्ती में कोई भेदभाव नहीं होता है। यदि दिल से दोस्ती की जाए तो हर मुश्किल आसान हो जाती है। अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।